नमस्कार दोस्तों, मैं डाइटिशियन सुषमा सिंह। तो हम देखते हैं सीजन चेंज हो रहा है तो लोगों को खांसी जुकाम बुखार आम बात हो गई है। तो खांसी जुकाम बुखार में हमारा आप वहीं 3 स्टेप फ्लू डाइट फॉलो कीजिए। जैसा कि हमने पहले ही वीडियो के लिंक को डाला हुआ है, उसे आप सर्च करके देखें और उसका पालन करें तो आप देखेंगे कि 3 ही दिन में, 3 क्या, यदि आप शुरुआत में ही यदि फॉलो कर लें तो मात्र 1 दिन में आपका बुखार गायब हो जाएगा। और रही बात सूखी खांसी की, तो आज के मौसम में बुखार ठीक होने के पश्चात लोगों को सूखी खांसी हो जा रहा है। तो हमें ये समझना होगा कि ये जो सूखी खांसी है, ये कहीं ना कहीं कोई ना कोई हमारे गले में या किसी भाग में वायरस और बैक्टीरिया भी अटका हुआ है, जिसे खांसी के माध्यम से हमारा शरीर बाहर निकालना चाह रहा है, जो कि निकाल नहीं पा रहा है। और जब तक ये वायरस या बैक्टीरिया को पूर्ण रूप से निकाल नहीं पाएगा या उसे मात नहीं दे पाएगा या उसे मार नहीं डालेगा, तब तक ये खांसी आती रहेगी। तो दोस्तों, हमें करना क्या है? वहीं बस घर से बाहर जाइए, आसपास नज़र दौड़ाइए, औषधि आपके सामने दिखेगा। नीम का पत्ता, नीम के पत्ते का सेवन कम से कम 1 हफ्ते कर लीजिए। वो जो भी वायरस या बैक्टीरिया है वह उसके प्रभाव से स्वतः ही समाप्त हो जाएगा और आपकी ये खांसी हो, जुकाम हो, बुखार हो, सभी पूर्णतः ठीक हो जाएंगे। ठीक है ना दोस्तों? नमस्कार।